ये तो दिमाग हिला देगा। मधुमक्खियों की अपनी एक डांस लैंग्वेज होती है। सच में ये नाचती हैं। ये छोटे छोटे भिनभिनाने वाले सिर्फ शहद बनाने वाले नहीं हैं। सुनो, शहद कभी खराब नहीं होता। पुरातत्वविदों को प्राचीन मिस्र के मकबरों में खाने लायक शहद मिला। और पता है क्या? एक मधुमक्खी अपने पूरे जीवन काल में लगभग 1/12 चम्मच शहद बनाती है। छोटा पर दमदार। और हाँ, मधुमक्खियां 15 मील प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ सकती हैं। ये तो मानो पंखों वाली छोटी रेस कार हुई। तो अगली बार जब आप एक मधुमक्खी देखें तो याद रखें, ये सिर्फ प्यारी और रोएंदार नहीं होती। ये कुछ खास हुनर वाली कमाल की छोटी जीव है। मीठे रहो बिलीवर्स।